बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है? उम्मीद करती सब ठीक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। आज मैंने बनाया चिकन कौरमा, बहुत मज़े का, बहुत लजीज तैयार हुआ है। आए हमारे साथ देखें कौन कौन चीज़ डालती हूँ, जो किस तरह मैं बनाती हूँ। अगर आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया, अपने प्यारे प्यारे हाथों से सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अब हमारी हौसला अफजाई होती है, आप सब्सक्राइब करते हैं। ये देखें माशाल्लाह मैंने ये बनाया चिकन कौरमा, बहुत मज़े का, बहुत लजीज तैयार है। हमारी हौसला अफजाई होती है, आपका प्यार मोहब्बत है जो आप लोग करते हैं। ठीक है, सब्सक्राइब करते हैं, वीडियो वॉच करते हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह। अल्लाह ताला आपके रिज़्क़ में बरकत डाले, आपके खानों में बरकत डाले। अल्लाह ताला आप सबको सेहत वाली ज़िंदगी दे, सबकी परेशानियाँ दूर करे। जिनके पास औलाद नरीना नहीं है, दूसरी नई औलाद नहीं है, नरीना नहीं है, बेटियाँ नहीं है, बेटे नहीं, अल्लाह पाक सबको दे। आए फिर मैं आपको बताऊँ जी किस तरह तैयार करते हैं। आधा किलो चिकन है, 2 टमाटर बड़े साइज़ के मैंने चॉप किए, साथ मैंने आधा कप दही का डाला है इसके अंदर चॉप करने में। 2 बड़े साइज़ के प्याज मैंने चॉप किए हैं। इसी तरह ये मसाले हैं सारे डब्बे में पड़े जार में। ये सब्ज़ धनिया है, सब्ज़ मिर्च मैंने बारीक काटी 3-4। इसी तरह ये साथ पड़ा है अदरक लहसुन और इसका आम का पेस्ट पड़ा है। ये तीनों जार वो पड़े हैं। चलते हैं फिर बनाने की तरफ। ये मैंने कढ़ाई ली है, इसके अंदर मैं आधा कप ऐरका डाल दूँगी। सबसे पहले मैंने चिकन फ्राई करना है, मैं आपको सारा बताऊँगी किस तरह हमने तैयार करना है। ठीक है, बहुत चटपट तैयार हो जाता है, टाइम ही नहीं चल लगता। मेहमान आए चाहे चटपट आप तैयार कर सकते हैं। ये देखो माशाल्लाह, आपने इसी तरह इसको फ्राई करना अच्छी तरह। ये फ्राई हो जाएगा, फिर मैं आपको बताऊंगी साथ साथ क्या चीज़ डालनी है आप। ठीक है, साथ साथ आपने इसी तरह इसको हिलाते रहना है, इसलिए ये कढ़ाई के साथ ही चिपकता नहीं है। फिर ये देखिए ये हल्का सा ब्राउन हो गया है। हम इसके अंदर लहसुन का पेस्ट डाल दूँगी। पहले हमने लहसुन को ब्राउन करना है। 1/2 टेबल स्पून लहसुन डाल दिया है। लहसुन का पेस्ट भी मेरी वीडियो पे है, इसकी भी वीडियो है, आप देख सकते हैं। लहसुन का पेस्ट, अदरक का पेस्ट और आम का पेस्ट, ये सारे हैं मेरी वीडियो पे। आप की ज़ाती पे जाएँ, आप उधर से जाके देख सकते हैं। जो भी आपको वीडियो चाहे, बहन भाइयों को, बेटियों बेटों को, सबको ये मिल जाएगी आपको। शिकार की हो या दूसरी हो, जो भी हो, मीठे में हो या नमकीन में हो। ये देखिए ये हो गया है, लहसुन ब्राउन हो गया है। अब इसके अंदर प्याज डाल दूँगी, प्याज का जो पेस्ट है ये डाल दूँगी। अब मैंने इसका अच्छी तरह पानी खुश्क करना है। ज़रूरी नहीं है आप कौरमा मसाला ही डालें तभी जो कौरमा बनता है। जब आप अच्छी तरह इसकी बुनाई करेंगे, मेहनत करेंगे, ये समझे कौरमा तैयार हो गया। मसाले के बगैर भी जो बहुत अच्छा ये तैयार होता है। ये देखिए माशाल्लाह, जो टमाटर दही का मैंने पेस्ट बनाया था वो डाल रही हूँ। प्याज वो ब्राउन हो गया, उसका पानी अच्छी तरह मैंने खुश्क किया है। अब मैंने इसके अंदर टमाटर का डाल दिया है, पेस्ट और दही का। ठीक है, साथ में इसके अंदर मसाले डाल दूँगी जो मैंने डालने हैं इसके अंदर। ये देखिए, आप देखिएगा और से हमारी फिर वीडियो फुल वॉच करना। डोंगे के साथ जो टमाटर दही लगा हुआ था वो मैंने पानी डाल के इसी तरह उसको किया है, पानी डाल दिया है। बर्तन के साथ लगी नहीं रहनी चाहिए कोई चीज़ भी। ये अदरक का पेस्ट डाल दिया 1/2 टेबल स्पून इसके अंदर। हल्दी 1/2 टेबल स्पून ये डाल दिए। खुश्क धनिया पिसा हुआ ये 1 टेबल स्पून ये डाल दिया है। इसी तरह लाल मिर्च पाउडर 1 टेबल स्पून ये डाल दिया। इसी तरह 1 टेबल स्पून नमक डाल दूँगी इसके अंदर, ये डाल दूँगी। अच्छी तरह अब मैंने इसकी बुनाई करनी है। देखिए माशाल्लाह, जब अच्छी तरह बुनाई हो जाएगी, मिर्च इसके अंदर का ज़ायका ख़त्म हो जाएगा, कच्चापन ख़त्म हो जाएगा मिर्च का, फिर आपने इसको छोड़ना है। ठीक है, देखिए इसने घी भी छोड़ दिया है। घी डालें या ऐड डालें। ठीक है, हम इसके अंदर पानी डाल रहे हैं इसको गलाने के लिए। चिकन को मैंने पानी आधा लीटर इसके अंदर पानी डाल दिया है। हम इसको कवर कर दूँगी। 10 मिनट मैंने इसको बनाना है, अच्छी तरह गलाना है इसको चिकन को। ठीक है, किचन में बैठ के किचन ही तैयार कर रही हूँ। ये देखें माशाल्लाह, ये तो आपका बर्तन गंदा नहीं होना चाहिए, साफ़ होना चाहिए। ठीक है, ये देखिए माशाल्लाह। मैं साथ साथ इसके अंदर मसाले भी डालूँगी। सबसे पहले डालूँगी इसके अंदर आम का पेस्ट जो है मैंने बनाया वो डाल दूँगी 2 टेबल स्पून इसके अंदर, मुझे उसका भी कच्चापन ख़त्म हो जाएगा, पक जाएगा साथ। ये देखिए माशाल्लाह, मैं चिकन मसाले वाला भी आपको चेक कराऊंगी, चिकन कौरमे वाला वो भी बनाना सिखाऊंगी। ठीक है,
वो भी बहुत आसान तरीका है। देखिए माशाल्लाह। मैं इसके अंदर गरम मसाला पिसा हुआ वो डाल दूँगी। मसाले की भी रेसिपी है मेरे चैनल पे, आप उधर से जाइएगा, आप देखिएगा हर चीज़ किस्म का मसाला इसके अंदर, सारी चीज़ें इसके अंदर डाली हुई हैं। माशाल्लाह। हम इसके अंदर सब्ज़ मिर्च डाल दूँगी जो बारीक काटी हुई है, देखिए वो डाल दिए। मैंने चम्मच बाहर निकाल लिया। अब इसके अंदर सब्ज़ धनिया डाल दूँगी। अब मैं आपको डिश आउट करके दिखाऊंगी। देखिए माशाल्लाह, लुक इसकी देखिए, बहुत मज़े का, बहुत लजीज तैयार हुआ है। आपने इसी तरह ही बनाना है। ये देखिए माशाल्लाह, इतनी अच्छी इसकी लुक आई है। रेस्टोरेंट जैसा आपको उधर जाना ही नहीं पड़ेगा, घर ही आप इसी तरह आप तैयार करेंगे। ये देखिए माशाल्लाह, बच्चे कहते हैं रेस्टोरेंट जैसा सालन होना चाहिए, वो खुशबू होनी चाहिए, सब कुछ इसी में इसी तरह ये तैयार होता है। ठीक है, वो अलग नहीं मसाले को डालती इसके अंदर, सिर्फ आप मेहनत करेंगे, मेहनत के साथ ही अच्छा फल मिलता है। ये देखिए माशाल्लाह, बहुत अच्छा तैयार हुआ है। हमारी वीडियो पसंद आए लाइक भी करना, शेयर भी करना।